साहब संकट संकट, अमचे संकट, वर नसून माझी महाराष्ट्र वर तो संकट होता अरे जो राम का नहीं जो हनुमान का नहीं एक बार जोरदार हाथ ऊपर करके बताइए जो राम का नहीं जो हनुमान का नहीं इधर डरने की बात नहीं है इधर रावण जो वहां पर बैठा वो यहां नहीं है तो तुमको कोई जेल में नहीं डालेगा यह संसद में पहली बार इतिहास में हनुमान चालीसा सा पठन हुआ श्री शिवाय नमस्तुभ्यम एक बार इसी का जाप लगाते हुए हमारे मुख्यमंत्री जी का स्वागत आप लोगों को करना है एक बार सभी हाथ ऊपर करके एक बार ये जाप करेंगे श्री शिवाय नमस्तुभ्यम परम पूज्य हमारे पंडित मिश्रा महाराज जी आपका हमारे अमरावती शहर में हमारी अंबा नगरी में हमारी हनुमानगढ़ी में आपका और हमारे इस राज्य के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे साहब का हम सभी जोरदार ताड़े मार के इन दोनों का बहुत बहुत हमारे अमरावती में स्वागत करेंगे मिश्रा महाराज जी ने कहा यहाँ कोई आता नहीं यहां तो लाया जाता है और शिव की ऐसी कृपा हुई कि हमारे इस राज्य के मुख्यमंत्री आदरणीय मुख्यमंत्री जी को भी हमारे बाबा ने ही यह पेंडौल में मुख्यमंत्री होने के बाद यह पहली बार अमरावती में आए हैं तो एक बार फिर जोरदार ताड़ियों से हमारे मुख्यमंत्री जी का स्वागत आप लोग कीजिए मैंने शिंदे साहब ने कहा कि जो संकट था वो रवि जी के और हमारे ऊपर था वो हट गया साहेब ते संकट आमच्यावर नसून माझी महाराष्ट्रावर तो संकट होता आमचा संकट आम्ही झेलून घेऊ कारण आम्ही चार दिवारांमध्ये राहणारे लोक आहे तर आम्ही ते संकट आमच्या अंगावर घेऊन घेतला असता पण तो संकट आमच्या महाराष्ट्रावर होता म्हणून त्या संकटाला दूर करण्यासाठी हनुमान चालिसाची खूप मोठी आवश्यक हा आमच्या महाराष्ट्राला होता आणि ते आपण त्याची जाण ठेवली आल्या बरोबर प्रत्येक जोड़े ही कारवाया जोड़े ही एफ आई आर आमचे अगेन्स्ट आमचे कार्यकर्त अगेन्स्ट के लिए दूर करून करण्यासाठी आपली सरकार ने जे मदद के लिए अरे जो राम का नहीं जो हनुमान का नहीं एक बार जोरदार हाथ ऊपर करके बताइए जो राम का नहीं जो हनुमान का नहीं देव करते ते खूप चांगला करते आणि देवानी अहंकारचा असत चोट दिली की घरही सुद्धा राहिला नाही बेघर होण्याची परिस्थिती मध्ये ते अहंकारचे समोर चूर चूर झाले महाराज ने म्हटलं की एक निर्णय जिंदगी में जरूर करना चाहिए करने वाला वो है निर्णय हमने किया मेहनत हमने की कष्ट हमने किया सिर्फ विश्वास ऊपर वाले पे था कि वो जो करेगा इस महाराष्ट्र की जनता के लिए वो बहुत अच्छा करेगा और उसी के कारण आज हम आगे यहां तक आए दादा आपलेला श्रीकान्नी ज्या दिवशी हनुमान चालीसाचं पठन केला त्यांनी नाव सुद्धा घेतलं संसदेमध्ये सुद्धा अटून केलं त्याच्या नंतर ही मला सांगितलं की मी हनुमान चालीसा पठन केलं मी त्यांना एकच शब्द म्हटलं महाराज जी जिस दिन हनुमान चालीसा का पठन हमारे कलीग है हमारे साहब के बेटे हैं दूसरी बार संस, संसद में है वो जब उन्होंने पठन किया तो मैंने बोला श्रीकांत जी इधर डरने की बात नहीं है इधर रावण जो पर बैठा वो यहाँ नहीं है तो तुमको कोई जेल में नहीं डालेगा ये संसद में पहली बार इतिहास में हनुमान चालीसा का पठन हुआ पर किसी ने मोदी जी के राज्य में वो हो सकता है बाकी किसी के राज्य में महाराष्ट्र ने इस विदर्भ की मैं बहु हूं महाराज जी और महाराष्ट्र की बेटी हूं मुझे लगता है अंबा नगरी में आने के बाद जो आशीर्वाद जो ताकत मुझे मिला साहेब आपले कन्न मी ओडिस अपेक्षा करते की आमचे अमरावती मध्ये आपण आलात पहिल्यांदा आपलं मनापासून स्वागत करते आणि आभार सुद्धा करते की एवढे बिझी शेड्यूल मध्ये आपण आमची अंबानगरीला भेट दिली आमचे या शिवमहापुराणचे पेंडॉलला भेट, भेट दिली आणि आमचे सगळे लोकांना भेट दिली आमचे दादा मंत्री महोदय यवतमाळ वरन संजय भाऊ राठोड साहेब इथे आले तुमचेही मनापासून स्वागत आणि आभार करते